एक पहाड़ी गांव में बहुत ठंड पड़ती थी। सर्द हवा से लोग जल्दी जल्दी अपने घरों में चले जाते थे। एक दिन स्कूल से लौटते समय राहुल ने एक बेसहारा कुत्ते को देखा। वह ठंड से कांप रहा था और बहुत कमजोर लग रहा था। राहुल उसे अपने घर ले आया। उसने उसे दूध पिलाया और गर्म जगह पर सुलाया। कुछ दिनों में कुत्ता ठीक हो गया और राहुल का अच्छा दोस्त बन गया। ठंडी ने राहुल को दया और इंसानियत सिखा दी। प्लीज लाइक एंड सब्सक्राइब।